आयु एंड पीहू शो के इतिहास में ऐसा एक राउंड हुआ है। मेरे को मेरा जादुई गोला बना दो। हाँ, गोला बना हुआ ऐसे ऐसे साइड में खो गया। मैंने ले लिया और तुम्हारे पे डाल दिया। क्या कर रहे हो? चलो हाय फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं मोमो चैलेंज। बहुत सारे फ्रेंड्स के कमेंट आ रहे थे मोमोज मोमोज मोमोज, तो सब बच्चों को पसंद भी है ना। तो स्टार्ट करें मोमो चैलेंज। हाँ लेकिन करना क्या है तो बताओ। करना क्या है? कुछ नहीं, मोमोज खाने हैं। ऐसा नहीं है, मोमोज जीतने पड़ेंगे। हाँ कैसे जीतने पड़ेंगे? ये देखो सोच रहे कि बस मोमोज खाओ और ऐश हो जाए। कितने मासूम, देखो शक्ल देखो इनकी, ये वाले अच्छा, तो मासूम मासूम बच्चे हैं लोग। मासूम बच्चों। 5 अलग अलग टाइप के मोमोज आएंगे, अच्छा ठीक है ना। अब स्पेशल टेस्ट स्पेशल करके बताने कौन सा है। नहीं, try हम food बड़े हो है। गए हैं, अब हम बड़े हो गए हैं, हाँ। है ना। तो बड़े टाइप का चैलेंज करते हैं ना, ठीक है। तो चलो मैं सामान ले आता हूँ, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। आपको क्या लगता है ऐसा चैलेंज है जो हम कर पाएंगे? मैं क्यों चाहूँ ऐसा कि तुम कर पाओ। देखो जी, अरे वो क्यों तो मैं नहीं खाऊंगा। जाओ? बच्चे कर सकते हैं सब। ठीक है, अच्छा कर सकते ठीक हैं, है, ठीक है, चलो आज पापा हम ही जीतेंगे। चलो सारे मोमोज हम खाने वाले हैं। ठीक है। फर्स्ट राउंड तू कर रही है, फर्स्ट राउंड में करो और अगर तेरी वजह से मुझे मोमोज नहीं मिले, फर्स्ट राउंड मैं करूंगा। तो आज व्रत रख लेना। चलो स्टार्ट करो। ओपनिंग में व्रत। हाँ। ठीक है फ्रेंड्स, ये 5-5 पेंसिल है, ठीक है मैं जा रहा हूँ ठीक है। पहले। तो पहले सबसे आयु पहले आयु और मम्मा आ जाओ। चला जाओ। क्या करना ये है? क्या था ये ऐसे ऐसे भी पहले मैं सारा टीम मेंबर है, अब ये तो ऑपोजिट है यार। हाँ हाँ ठीक है। ठीक। तो करना कुछ क्या नहीं करना, बताओ? सिंपल है। जैसे फ्रेंड्स ये पेंसिल रखी है, उठाना है, यहाँ रखना है, बैलेंस करना है। अच्छा, रुक जाओ, मेरे को बच्चे एक थे। चीज सुननी थी। नहीं, उसके बाद जब दूसरे पर जाओगे तो दोनों को रखना है, उछालना है और अच्छा। कैच करना है। तीनों को, फिर 4, फिर 5। जो पांचों एक साथ कर लेगा वो जीतेगा। अगर आपने गिरा दिया किसी भी लेवल पर तो आप वहीं पर रहोगे और वहां पर रिपीट करते रहोगे। अच्छा अच्छा अरे ठीक जिसने है। पहले करा है। स्टार्ट 1 by 1 लेकिन, ठीक है फ्रेंड्स। अब आपको किसी को ऑल द बेस्ट बोलना है तो बोल दो। और मेरे हम को और बस आयु टाइमर हाँ करना। हाँ हाँ, टाइमर जिसने नहीं, पहले टाइमर करा। नहीं है, जिसने पहले किया है ना। पहला पे इसके क्वेश्चन ही खत्म नहीं हो रहे। एक बार आप चेंज करो। 1 2 3 3 स्टार्ट। स्टार्ट। चलो, वन हो गई, वो दोनों के साथ में हुई है। हाँ। आयु और फ्रेंड्स देखो क्या गेम हो रहा है। आयु। वेरी गुड वाह। आयु, वेरी गुड। अब मम्मा जल्दी करो, वो आगे चल गया आपसे। अच्छा हाँ, अरे यार ये जल्दी वाले पे तो पेंसिल है। सेट नहीं हो रही। हाँ सेट अरे! करो। हाँ। नहीं नहीं ओए, अरे वो तो तीन हो यार, गई। ओए, 4। ये तो बहुत अब हो गए। गिरेगी, अब गिरेगी, अब गिरेगी, अब गिरेगी। मेरा देखो, मेरा देखो। हाँ, देखो। अरे ये मम्मा ने बचपन में बहुत पचीटे खेले हैं। हाँ, दिख रहा है वो फ्रेंड्स तो। जल्दी से मेरे लिए लाइक कर दो। अभी हाँ। 5, अगर मैंने ये कर ली तो मैं जीत गई। अब ये सोच रहे थे कि मम्मा को नहीं लेना चाहिए टीम में, मम्मा कच्ची घोड़ी है। अरे दिमाग वाला गेम नहीं है, ये गेम है प्ले वाला। पीछे शॉक समझ नहीं आ कि रहा मम्मा ऐसी एक्सपर्ट कैसे हो गई? हुआ कैसे ये? कैसे। आयु तो मम्मा फोर्थ पे ही है। चैंपियन है, सुनो चैंपियन। यार, देखो वापस होना चाहिए। मैं वहां पे गिर गया था, मैं वो ले गया। हमारी गलती नहीं है, सॉरी। और आइए फ्रेंड्स, आइए जरा कैमरा इधर घुमाएंगे। हाँ, अब हमारी होगी मोमोज पार्टी। तो पापा आ जाओ, अपन मोमोज खाएंगे। हमारा शूज बढ़िया है ना वैसे, हाँ है ना? वो क्या, दिमाग ही नहीं जिस लगा। पे अरे वो किसी ने कहावत सुनी है क्या? उधर देख, उधर देख। अंगूर खट्टे, अंगूर खट्टे। पापा अच्छा चलो मोमोज दिखा दे। इसमें चॉपस्टिक्स पहले देखो। देखो कौन सी है। देखो खुशबू हाँ। सुनो। 1 2 3 कुरकुरे वाले मोमोज। वाह वाह मुंह बंद रख लो, आएगा नहीं। वाह, क्या क्रिस्पी क्रिस्पी लग रहे हैं। रेड एक मिनट फ्रेंड्स को मैं ना आवाज सुनाता हूँ। देखो मोमोज की आवाज भी होती है, सुनाओ। रेड चटनी। अरे आवाज सुन ले तो। ओह माय गॉड। ओह माय गॉड, कैसे खाऊं मैं? इतना भी नहीं चढ़ाते हैं, ज्यादा हो गया। मम्मी हो सारे बच्चे कमेंट करेंगे आंटी चढ़ा रही है बच्चों को। चैलेंज को चैलेंज की तरह खेलना चाहिए। पेरेंट्स तो हैं हम उनके, पर मजा आता है ना। बहुत स्पाइसी है। स्पाइसी चटनी है, बट ये तो वो क्या बोलते हैं उसको, AWESONE। हमको अभी ट्यूशन जाना था ना शायद। Awesome। हमको शायद ट्यूशन जाना था ना अभी। ट्यूशन जाना है। चटनी के साथ कैसा लगेगा? बहुत गंदा लगेगा, मत खाओ। बहुत गंदा लगेगा, मत खाओ। What is ठीक है, this? थैंक यू। नेक्स्ट राउंड। ठीक है चलो नेक्स्ट। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट राउंड आ चुका है। फर्स्ट में तुम्हारा पेट भर गया मोमोज खा नहीं पेट भर गया तेरा? नहीं मैंने नहीं भरा। आप तो पेटू हो। चलो अब अब सेकंड। अब हमें जीतना है आयु। हाँ, अब हम okay। पेट भरेंगे। मेहनत। वो रहे मोमोज,
वो करना क्या है? करना ये रहा बहुत सिंपल। दोनों के पास 15-15 ग्लासेस हैं। इसको जो नीचे नीचे है इसको ऊपर ऊपर लाना है, ऐसे वन बाय वन रोटेट जो करके। फर्स्ट ले आएगा वो जीत जाएगा। ऐसे नहीं, क्या स्टाइल पाई है व्यू ने? दिखा, एक बार में उठा के रख दिया। तो अच्छा ऐसे, फिर ऐसे, लेकिन एक ही हाथ से लाना है। और एक साथ दो नहीं लाने, हाँ, एक ही हाथ उठा के मतलब एक हाथ अगर ये चल रहा है तो फिर ये आएगा, फिर यही ऐसे वाला आएगा। चलेगा। ठीक है, समझे? और मैं देख रही हूँ आपको, ओके ओके, मतलब आपको तो दोनों हाथ से नहीं निकाल हाँ, सकते। मेरे एक बार इधर से निकाल, एक बार इधर से नहीं, ऐसे नहीं। मैं पीयू को देखूंगी, आप पापा को देखना। चीटिंग कौन कर रहा है ना? है? वैसे मैं तो करती नहीं, तो आपको कोई बात नहीं, मैं भी नहीं करता। मम्मा करती है। हाँ मम्मा इस गेम में नहीं है। हाँ ठीक है, चलो एक मिनट पहले एक हाथ में पकड़ो, यूं ऐसे। 1 हाथ ऐसे रखना मुझे है। ऐसा लगना है, तू लेफ्टी है? नहीं है मुझे तो राइट से निकाल, राइट मूवमेंट हो जाएगा ना, मेरा लेफ्ट में हिलता ही नहीं है। हाँ चलो 1 2 3 स्टार्ट। फर्स्ट एक रुचि ध्यान रखना। 1 by 1। आराम आराम से करो। अरे आजा, हंस रहा है। मेरे हाथ में ही नहीं मारे, हाथ ही इतू इतू से। बाकी है? आगे मुझे कितने बाकी चार है? चार चार जल्दी जल्दी बराबर जल्दी। चल रहा है क्या? नहीं उसके 3 है, जल्दी करो। उसके 3 है, वो जीतेंगे। आज तो हमारी ही पार्टी होगी। तो फ्रेंड्स अब इतू सा रह गया। क्या करूं यार, जो खिचड़ी बनाई है वो आयु पीयू ने खाई। हमारा तो इसी से पेट भर अच्छा, जाएगा। मोमोज कौन से वाले हैं इस बार? अरे मोमो चैलेंज चल रहा है। हाँ अब कौन सी खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही थी। लेकिन पापा रुक जाओ, जब आपने करा था ना तो पिछले का यहाँ तक आ गया था। तो यहाँ तक आ गए तो कंप्लीट तो नहीं हुआ था ना। Complete हो गया था। ये बोल रहा है मतलब पास में आ गए थे। क्लियर हाँ। मत करो। ठीक है, बेनिफिट ऑफ डाउट हम दे देते हैं। चटनी तुम खा लेना। चटनी। अरे यार चटनी क्या कर रहे हैं हम? अच्छा, कौन से मोमोज है देखे? 1 2 3 तंदूरी। चटनी ले लो, चलो ले लो। तंदूरी में वैसे भी चटनी की जरूरत नहीं उसके है। ऊपर ही सब रहता है। अरे यार फिर भी रख ले। इतना डेलिकेट सा, नाजुक सा, मासूम सा। ज्यादा चढ़ाएंगे नहीं, देखा अपन, है ना? हाँ। और फ्रेंड्स, जिसको मोमो पसंद है वो वीडियो को लाइक जरूर करना। और आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी कर देना, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही मजेदार वीडियोस लेकर आते हैं, है ना? चटनी टेस्टी है वैसे। चटनी टेस्ट। खा भी ली। फ्रेंड्स मुझे पता है आपको भी अच्छा नहीं लग रहा होगा कि क्या आपको नहीं खा रहे। आईयूपीयू हार रहे हैं, पर हम क्या करें? अगला राउंड जीतेंगे। देखना देखना। जीतेंगे। मैं बहुत पास पहुंच गई थी। अभी मैं जिताऊंगा, है ना? हाँ देखते हैं। टोटल 5 राउंड हैं। 5 में से 2 हम जीत चुके और 3 इनके बाकी हैं। अब वापस नेक्स्ट राउंड में कर रहे हैं। खेलेंगे और देखते हैं कौन जीतता है। बहुत ही आसान गेम है। एक कार्ड का डेक हमारे पास है और एक इनके पास है। मैं इसको शफल कर रहा हूँ। फ्रेंड्स आप सब बोलते हो कि मैं पापा को पापा की बोलती हूँ। बहुत कमेंट आते हैं। बहुत कमेंट आते हैं। आयु पीयू छोटी थी ना तो मैं ऐसे बोलती थी। पीयू जब बोलती नहीं थी ना पापा इधर आओ, तो मैं आवाज लगाती थी पापा इधर आओ। तब से आदत ही हो गई पापा बोलने। वैसे बहुत सारे घरों में होता है ऐसा। मम्मी ऐसे बोल देती है। ठीक है, चलो चलो। हमने शफल कर दिया। लाओ, तुम्हारा शफल हो गया। हाँ लाओ, रुक जाओ, आयु आयु हाथ लगा। हाथ लगा। हाथ लग, मैं भी लगा लूं। मैं भी कर लूं कुछ। गुड लक के लिए गुड लक। चलो टोट के। चलो अब हमारा को सेंटर में रख दो। आप भी रख। ये यहाँ सेंटर में। अब गेम क्या है ये बता दो। चारों को अलग अलग। सब कलर को अलग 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 करना। चारों साइन के पत्ते अलग अलग करने, जो पहले कर देगा वो जीत गया। ठीक चलो, है। गेम स्टार्ट। अरे अरे नहीं, अरे पत्ते अरे नहीं उठाने, पत्ते नहीं अच्छा उठाने। हाथ में नहीं रखना, ऐसे रखना है? नहीं, यहीं से 1 by 1 और एक पत्ता उठना चाहिए एक बार में। ठीक। और हमें हेल्प नहीं करनी है किसको? कि यहाँ रखो वहाँ रखो यहाँ नहीं, रखो। बोलना नहीं उसमें क्या है? रखने हाथ का लगाया तो सारे समेट के वापस। हाथ नहीं लगाना है, बोल तो अच्छा मतलब यहाँ रख ऐसा चलेगा। क्यों करना कर। ठीक है ओके। तो 1 2 3 एक मिनट। क्या? नहीं, वैसे मैं थोड़ा सा फुटेज खा रहा था। चलो ठीक है। 1 2 3 स्टार्ट। वेरी गुड अलग है यहाँ। अरे अरे अलग मम्मा है जल्दी अलग करो। है। ओए आयो, हाथ पीछे यहाँ। वाला हाथ पीछे। हाँ। अरे मम्मा जल्दी करो, हाँ। जल्दी स्पीड में चल रहा है वो। अरे यार यहाँ अरे मोमो आप चल इसे रहा है। सपोर्ट करो, वो कितना हाँ, सपोर्ट कर रही है। अच्छा, ठीक है। यहाँ बात वहाँ। करने में लग रहे हो। हाँ यहाँ मैं खुद कंफ्यूज हो रही हूँ। यहाँ यहाँ। यहाँ अच्छा, मैं उसको भी देख रहा हूँ। अरे वहाँ चीटिंग ना करें। हाँ, वहाँ। वहाँ। गिर गया। उठा। कोई उठा बात नहीं, जल्दी कोई बात उठा। ये वहाँ है। ये वहाँ उठा ना, क्या कर रहा है? यहाँ वहाँ। यहाँ
देखो मैं कितने जमा कर रख रही हूँ। अरे तो गेम जीतने जमाने में लग रही है, साफ सफाई झाड़ू पोछा थोड़ी हो रहा है यहाँ पर। यहाँ चलते अरे ब्रेक मत लगा, चल तू मोमो खाने यार। यार मोमो अब हमें खाने हैं, इतनी देर से आप खा रहे वो हो। मुझे दिख रहा है जिस हिसाब से फ्रेंड्स चल रहा है गेम। यहाँ यार अरे जीते ना, यहाँ फटाफट कर। आयु उनके बहुत कम बाकी है। यहाँ देख प्रेशर दे रही है वो, देख आयु पर। यहाँ प्रेशर मत दो। यहाँ यहाँ ये ना, यहाँ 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 ये क्या है? ओके चेक भी करनी पड़ेगी। यहाँ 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 हाँ चेक भी करेंगे, चेक भी करेंगे। ठीक है कर गुस्सा हो जाएगी। इधर इधर वो उधर अब खेलूंगी भी नहीं। ये आयु ऐसे ये क्या कर रहा है? जल्दी करो मम्मा। उधर उधर इधर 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 यार ये इधर। ओए अरे यार थक गई, उधर उधर पत्ते जमाने में खाली 52 पत्ते में थक गई। इधर हाँ। अरे बहुत बढ़िया, ये जीत रहे हैं हम आराम से, कोई बात बोला, नहीं। बोला। ठीक है चलो। रहने दे, थक गई ना तू, थक जा। कितने बचे थे? 1 2 3 4 बचे थे सिर्फ। सो क्लोज So बट close. जीत गए हम। अब मोमो लेके आओ। ठीक है हम चेक कर लेते हैं। रुचि चेक कर, एक कुछ गलती होगी तो देख मोमोज लो, नहीं आप हो देख लो जाएंगे। ना। मोमोज लाने को बोला था, बैकग्राउंड म्यूजिक देने को नहीं। अरे मैं यहाँ एक मिनट हाँ तुझे अगर अभी गोल कर चेक हो गया। रुक जाओ। 1 मिनट रुक जाओ, मैं बताती हूँ। अरे सही है मैंने रुक जाओ। ये मिक्स कर दिया, देखो चीटिंग कर रही है। ये क्या है? लाल पल काले ठीक है ऐसे नहीं। चलो 1 2 3। अरे वाओ, ग्रेवी ऐसे वाले। मैंने कभी नहीं खाए। ग्रेवी वाले मोमोज कितने अच्छे होते हैं ना। वो गए हाथ से। अरे वाह। ड्रेस गंदी मत करना। ओके चटनी भी लगाएगा, जरूरत ही नहीं चटनी इसमें तो। हाँ मम्मा ने भी किया था ना। कोई नहीं ठीक है चलो। पूरे बदले लेंगे वो। क्या बच्चे जैसे खा लिए ना, पेट भर गया ना। नहीं भरा ना। बहुत टेस्टी है। कैसा? नॉर्मल मोमोज तो बहुत ज्यादा टेस्टी है। नॉर्मल मोमोज के ऊपर वो ग्रेवी वगैरह लगा दी। बहुत टेस्टी पापा। ऐसे कैसे पता चले? खाओ तो। नहीं चीटिंग नहीं। जब तक खाएंगे नहीं तो पता कैसे चलेगा टेस्टी है नहीं है। आपने हमको ग्रेवी, हमने भी 2 खाए थे। चटनी दी ना। हम तो 2 खा चुके हैं, तुम्हारे तो बेचारों का पहला आया है। कोई बात नहीं। हम तो चटनी से काम नहीं खाएंगे, नेक्स्ट गेम खेलेंगे। पापा जीतेंगे, है ना? हाँ तू तो जीती गई जैसे। मैं क्या बोलूँ, आप एक्सपर्ट हो, आप जीतोगे। अपने आप मान रहे हो ना? चलो क्या मुंह से लाट बग रही है? अरे है ना, चलो ना, चलो हो गया। ठीक है नेक्स्ट राउंड ला रहे हैं फ्रेंड्स। बहुत टेस्टी था ये। अब चाट लो, उंगलियां चाट लो गंदे बच्चों। अरे यार ये वापस क्यों ले आया आप? क्यों? इससे तो मैं हार गई थी। मैं नहीं खेल रही वाला। ये तो मेरे लक्की की ग्लासेस है। हाँ तुम मुझे आपके वाले दो। चल मेरा नाम लिखा है। फ्रेंड्स, ताकत चाहिए खेलने के लिए, हिम्मत चाहिए खेलने के लिए। दिमाग चाहिए, दिमाग। हाँ, दिमाग और तो चाहिए। हाथों में वो मैजिक जो भी चीज है। ठीक है। चलो अब next बहुत सिंपल है। फटाफट आप लोगों ने घर में पक्के से खेला होगा। हमने भी खेला है। अच्छा ठीक है। पिरामिड बनाना है, सिंपल। लेकिन पिरामिड 2 या 3 लेयर का नहीं है, 5। और नीचे जो 5 पहले बना लेगा। पिरामिड बनाना तो बहुत इजी है। जो पहले बनाएगा बना लेगा और बनाकर वापस ऐसे ठप्पा करेगा, वो विनर है। ये आवाज आनी चाहिए, ये ऐसे उठाया और ये मतलब पूरा फिर से वापस समेट भी करना है, वापस समेट। बिखेरो समेटो और ये करो बिखेरो नहीं, पिरामिड बनाओ। मतलब भाई समझ गए ना, मेरी भावनाएं समझो। तो चलो 1 2 3 रुक जाओ, क्या रुक जाओ, है ना? हाँ, पीछे रेडी। पहले यूं ये एक मिनट अरे नहीं कैरम बोर्ड बाजू ये शुरू कर ले। टेबल ही हिला जब दिया। मेरे को मेरा जादुई गोला बना लेगा। हाँ गोला बना ऐसे ऐसे। साइड रखो अपना। मैंने ले लिया और तुम्हारे में डाल दिया। क्या कर रहे हो ये? चलो वन हाथ सब बच्चे बन गए। 1 2 3 1 2 3 स्टार्ट। वो कब हो गया? यस 5 का बनाना। दीदी पापा हाथ नहीं तू आयु, करेगा। आयु, आयु तू हाथ हाथ- नहीं आएगा। मैंने नहीं लगाया। हाँ दीदी यस अब आ गए अभी। हाँ वेरी नाइस, बस गिराना मत, ज्यादा तेज मत। धीरे धीरे आराम से, बस वेरी गुड। फटाफट समेटो। माँ पिरामिड बन गया मेरा। नहीं
धप्पा आपने धप्पा नहीं करा, आपने धप्पा ही शक्ल दिखाना मुझे। क्या चढ़ा मारेगी, क्या शक्ल दिखाना क्या होता है? थोड़ी देर पहले क्या बोल रहे थे? थप्पा आयु ने, थप्पा भी आयु ने याद दिलाया था। तूने याद दिलाया? उसने याद दिलाया, उसको ठप करना है। गुस्सा नहीं, वितरित हो रहा गुस्सा है, नहीं उससे करते। पहले हाँ, बैठेगा। मोमोज खाते हैं, गुस्सा नहीं मेहनत करते। 1 2 3 और हमारा फेवरेट मोमोज, फेवरेट रियल मोमोज तो यही होते हैं, स्टीम मोमोज। स्टीम मोमोज। क्या देख? हाथ दूर। आपकी वजह से कोई बात नहीं। कोई बात नहीं। अब You देखो, were this close, Papa. You were this close. सुनो, अगर अरे हम- आई वाज द फर्स्ट, दिस क्लोज नहीं। दोनों ने आधी आधी मेहनत करी। हाँ, आयु ने आधी आधी मेहनत करी। हाँ, आयु को थैंक यू बोलो। Teamwork, teamwork. टीम वर्क। इसको वैसे तो बोलो। एक मैं भी जीत Teamwork गया, is the एक आप dream. जीतो, बराबर हुआ ना वो। अच्छा, अरे अरे ये पहली बार हो रहा है, टाई। टाई चल रहा है। अब चारों ने एक एक गेम जीत लिया। अब एक राउंड बचा अब है, भी जीता। लास्ट राउंड। अब वो देखते हैं, बच्चे जीतते हैं या पेरेंट्स जीतते हैं। हाँ, मजा friends। तो उस राउंड का है। बस ठीक है, चलो अब फटाफट फिनिश करो, हम लास्ट राउंड लेके आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आयु एंड पीयू शो के इतिहास में ऐसा एक राउंड हुआ है जिसमें हम चारों को एक एक पॉइंट मिल चुका है और अब लास्ट राउंड में है, तो देखते हैं किसको क्या मिलता है। इसलिए हमने थोड़ा सा चैलेंज में ट्विस्ट कर डाल दिया है। क्या क्या? पहले मैं सोचा था एक बॉल वाला गेम करेंगे, अभी हम एक एक बॉल वाला चारों करेंगे, है ना, दोनों टीम मेंबर की आएगी तो जीतेंगे। हाँ नहीं ठीक आएगा है। तो नहीं अब जीतेंगे। करना क्या है, बहुत सिंपल है। ये बना हुआ है गोल पोस्ट, हमें खेलनी है फुटबॉल, हाँ. ठीक है ना, लेकिन पैर से, पैर से। पैर से नहीं, फिर हाथ से हाथ से भी नहीं, तो मुंह से फूक फूक अच्छा तो फूक मार मार के यहीं रुकना है, आगे नहीं जाना है, यहीं रुकना है। आप आगे नहीं जा सकते, हाथ टच नहीं कर सकते। ऐसे मेरी बॉल चली जाएगी अंदर, फिर मम्मा का टर्न, मेरी बॉल वापस आ जाएगी तो कोई बात नहीं। हाँ, प्रैक्टिस मत करो। मैं फूकी वहां तक पहुंची नहीं, फिर हम क्या करें? हम क्या करें? जोर लगाओ, ताकत लगाओ। टेबल नहीं हिलनी चाहिए। हाँ, पहले हमारी टीम पहले से आ रहा है आयुष नहीं, कालरा। लड़ाई हो गई पहले। कालरा, क्योंकि अगर सुनो माइक ले लेगा आवाज, अब माइक में आ रही है आवाज। हाँ तो फ्रेंड्स को आ रही है ना, आपको तो हाँ, नहीं आ रही है। भाई ये हमारा गोल पोस्ट है और ये इनका है ना, बॉल अपने आप जाना चाह रही है। तो चलो पहले पापा आप कर दो। 1 बैठ जाओ, नीचे बैठ जाओ नीचे बैठो। आराम से। 1 2 3 स्टार्ट। स्ट्रेट स्ट्रेट। आप क्यों हमारे पे डाल दिया? बॉल उठा के दे, बॉल उठा के ला, बॉल उठा के ला। हाँ, पार्टनर लेकर आएगा, हम यहीं बैठे रहेंगे। जल्दी जल्दी ला, जल्दी ला। अरे यार जल्दी जा आयु। अरे आपने कहा था कि पापा टिप टिप। नहीं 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 पापा नहीं, छोड़ दो पापा। पापा नहीं। हो गया, जल्दी करो आप। पापा हटो ना। ये चीटिंग है। अब आप टेबल से पीछे अरे ये चीटिंग है। धक्का मार रहे हो? चीटिंग है। अरे मुझे मोमो खाना है। जल्दी करो। ओ भाई जल्दी जल्दी यार जल्दी जा ही नहीं। अरे यार नहीं कुछ नहीं यार, जल्दी जल्दी। हाँ हाँ, हमारी में गई, एक पॉइंट हमारा हो गया। नहीं जल्दी करो। नहीं ये तेरी चांस हमारा हो चुका है एक पॉइंट। अरे जल्दी मैं जल्दी बैठ, जल्दी बैठ। यार नहीं, बैठ, मैंने बैठ, बोला था बैठ, नहीं हो रहा है बैठ, मुझसे। हाथ पे हाथ क्या? आपने भी तो किया था। हमारा मुक्का मत कर दिया। अरे पीहू वही है, ठीक अरे यार। देखा? ओ नहीं। बुझ गया। आयु वही खड़ा है, आयु वही खड़ा हो गया। अरे यार तुम भी दे। ओ यार। आयु हमारी भी दे दे। ऐसे मत किया। ओए साइड में हो भाई, हेलो। अरे यार रुक जा दे। अरे यार हमसे एक ही नहीं हो रही है। नहीं हुआ, बाहर आ गया। वापस नहीं हुआ। हो गया। नहीं हुआ अभी नहीं हुआ। अरे रुक जाओ ना, अभी नहीं हुआ। तूने तो 2 बार हमें ही ऐसे जिता दिया। ऐसे नहीं मानेंगे पापा, आप इधर तक ऐसे आए थे। हम अभी स्टार्टिंग में आप ऐसे आ गए थे। पैर में पीहू ने भी कर लिया था। चीटिंग नहीं, फाइनली हम जीत गए हैं। मतलब था, लगता है ऐसे ये हलवा जीत गए। है ना, लगता है ऐसे बिल्कुल मोमो जैसा गेम है नहीं। हाँ, पर है नहीं। अरे मोमो से मोमो याद है, अब कौन से वाले निकलेंगे जरा देखिए। बहुत देर से खाए नहीं हमने यार, स्टार्टिंग में खाए थे, उसके बाद मिले ही नहीं खाने को। लेकिन ये बात हो गई कि फाइनल राउंड तो पेरेंट्स जीत गए। हाँ बोला बोल रहे हैं ना हम तो।
तो कौन से वाले मोमोज निकले? अफगानी। ओएमजी। देखो पीछे अरे से यार। रैंडम में कैसे कर दूंगा? अरे मैं मोमो को ऐसे फूक मारूं तो पहुंच जाएगा क्या? नहीं वहीं रहे। बॉल थोड़ी हाँ है। ठीक है, हाँ हमको दे दो, हम वॉश कैच कर। लेकिन है जल्दी ना, करो। इन दोनों ने भी बहुत मेहनत करी है तो चलो। हम चारों खाएंगे। बनता है, अच्छा अच्छा, अरे वाह अरे वाह अरे जीत वाह। हम गए, पार्टी सब। नहीं देखो जीतना भी शेयर करो। हाँ, जीतने वालों को शेयर करना हमने खाया नहीं, जो जीता है वो पहले ही गया मुंह में। दुश गुलाब जामुन जैसा, गुलाब जामुन जैसा दुश। बहुत टेस्टी है। ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया तो प्लीज शेयर करना अपने सारे फ्रेंड्स के साथ में। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए ओके, टाटा, बाय बाय, लव यू ऑल, बाय बाय।